मार्च 2020 में कोरोना हुआ था, वे कई दिन तक वेंटिलेटर पर रहे। अब उन्हें लॉन्ग कोविड की समस्या हो रही है। दरअसल कोरोना से उभरने के बाद भी लंबे समय तक असर शरीर के अन्य हिस्सों में महसूस किया जा सकता है। कोरोना से उभरने के बाद भी किसी इंसान में खांसी, सांस की तकलीफ, ब्रेन फॉग, एंजाइटी समेत 20 में से कई एक या उससे ज़्यादा लक्षण बने हुए हैं और उसे लॉन्ग कोविड हो सकता है। ऐसे ही लक्षणों के कारकों का पता करने के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में स्टडी हुई थी। इसमें रिसर्च ने ठीक हो चुके 200 लोगों पर 3 महीने तक नज़र रखी। उन्होंने लॉन्ग कोविड के लिए 3 फैक्टर्स की पहचान की है जो संक्रमित में कुछ सप्ताह बाद स्थायी लक्षण होने के बढ़ते जोखिम को दिखाते हैं। पहला कारक संक्रमण की शुरुआत में आने वाला कोरोना वायरस आरएनए लेवल है, जो कि संक्रमित व्यक्ति के खून में वायरस की मात्रा बताता है। दूसरा कारक कुछ एंटीबॉडीज़ है जो शरीर के गलत ऊतकों पर हमला करती है। यह हमला वैसे ही हो जाता है जैसा हृदय, फेफड़े, हड्डियों के जोड़, त्वचा, दिमाग और किडनी गठिया से संबंधित बीमारियां में हो सकता है। इसे लुपिस कहा जाता है। तीसरा कारक एब्सेंट बार एक्टिव होना और एब्सेंट बार वायरस वह है जिसमें व्यक्ति का इम्यून सिस्टम ही उसको नुकसान पहुंचाने लगता है। इसके कारण उसे थकान, बुखार आना, वज़न घटना, भूख न लगना, गले में सूजन जैसी समस्या होने लगती है। इसका इलाज संभव है। इसका असर 1-2 हफ्ते तक रह सकता है। चौथा कारक टाइप्स 2 डायबिटीज़, यानी जिन्हें डायबिटीज़ होती है उन्हें लॉन्ग कोविड का जोखिम रहता है। पहली लहर में कोरोना से ठीक हुए 50% लोगों में कंठ न आने की समस्या। अध्ययन में शामिल 33 मरीजों ने कहा कि 3 महीने बाद भी 3 से ज़्यादा लॉन्ग कोविड लक्षणों को महसूस करते हैं। 25% ने कहा कि वे कोरोना से ठीक होने के बाद भी 2 लक्षणों से उभर नहीं पाए हैं। हालांकि 39% ने कहा कि कोरोना के बाद उन्हें कोई भी लक्षण महसूस नहीं हो रहा है। उधर स्वीडन में वैज्ञानिकों ने पोस्ट कोविड अध्ययन में पाया है कि